दोस्तों, ये बेवकूफ लड़का अपने सारे पैसे और गहने रखकर उन पर पेट्रोल डालकर आग लग रहा होता है। तभी ये लड़का आकर कहता है, अरे भाई, तुम इतना सोना और इतना सारा पैसा क्यों जला रहे हो? फिर ये लड़का कहता है, मैं बहुत परेशान हूँ भाई, सारी जिंदगी अमीर होने की कोशिश की और मैं बहुत अमीर हो गया, लेकिन मैं खुश नहीं हूँ, मैं इसको और खुद को जला दूंगा। फिर ये लड़का कहता है, अरे यार, तुम्हारी परेशानी का मुंह पर हल है। यहाँ से थोड़ा दूर नहर के पास एक बाबा बैठा है, तुम उसके पास चले जाओ, वो तुम्हारी सारी परेशानी हल कर देगा। फिर ये लड़का सारे पैसे और गहने लेकर बाबा के पास जाने लगता है और इस बाबा के पास आकर कहने लगता है, बाबा, मैं एक गरीब आदमी था, मैं दिन रात मेहनत कर कर ये कमाया है, मुझे लगता था पैसे आने के बाद मेरी सारी परेशानी दूर हो जाएगी, लेकिन मुझे इस पैसे की कोई भी खुशी नहीं है। तब ये बाबा तो इसके सारे पैसे लेकर भाग जाता है। फिर ये लड़का बाबा का पीछा करने लगता है। इससे पहले राम जी का नाम लेकर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर ये बाबा वापस आकर कहता है, बेटे, जब हम कोई चीज खोते हैं तभी उसकी कीमत समझ आती है। दोस्तों, ये बेवकूफ लड़का अपने सारे पैसे और गहने रखकर उन पर पेट्रोल डालकर आग लग रहा होता है। तभी ये लड़का